यस मैम। वन सेकेंड वन सेकेंड, रश्मि म्यूट योर सेल्फ प्लीज, यू आर इन द क्लासरूम। मैम आज आप कब करवाओगे? यू विल जस्ट गेट टू नो। ओके मैम। Good afternoon. Very good afternoon. Okay, I'll mute you all now. Okay, then I'll send you the prompt. Okay, so people, in the last class, we had moved on to the last part of health. If you remember, we had started our discussion about physical health, right? Now in today's session, we begin the session with thinking a little bit, okay? So what we are going to think about is, we will think कि हम अपने आप को फिजिकली एक्टिव रखने के लिए क्या क्या एक्टिविटीज करते हैं, ठीक है? तो आप सब क्या करते हो, जस्ट शेयर दैट एंड आई विल राइट इट ऑन द व्हाइट बोर्ड। सो काइंडली रेज योर हैंड फॉर द सेम। ओके, just a second, my cursor I'm unable to get. Where is it? Yeah, it's here. I need the text. All right. Okay, Vrishang says we do yoga. All right, so I'll type here yoga. सिद्धि मैम, मैं एक्सरसाइज करती हूँ एंड बैडमिंटन एंड टेबल टेनिस खेलती हूँ एंड और माइंड फ्रेश करने के लिए मैं ड्राइंग भी करती हूँ। ओके, अभी हम बेटा फिजिकल बॉडी के बारे में सोच रहे हैं क्योंकि हम इमोशनल हेल्थ मेंटल हेल्थ डिस्कस कर चुके हैं ना लास्ट पहले, अभी आज हम फिजिकल पे फोकस कर रहे हैं, ठीक है? सो यू सेड एक्सरसाइजेस बैडमिंटन एंड टेबल टेनिस। यस मैम। ओके, मोनिशका मैम, वी डू एक्सरसाइज एंड वी हैव टू वेक अप अर्ली इन द मॉर्निंग एंड डू एक्सरसाइज। वी हैव टू डू साइक्लिंग। We have to eat healthy food like vegetable and fruits. I am asking only about the activities right now. So when you say healthy food will not be the part of activity now? Cycling. You said cycling. Right. I am putting this in both for a reason. Okay. All right. Ashmi? Then exercise and yoga. And then I am. Then cycling. Okay. And then I also playing games. Okay, fine. Also games. Right, we have written the games also. Two names. Vishank? Ma'am, we should yoga, we should exercise, we should walk, we should run. Right. So walking and running comes here. Just a second. Walking and running. Okay. Himang? Do activities. As in, can you tell me the activity? Like we will help others.
Help others how? How are we helping? Activities like drawing, paper folding. Beta, when we say drawing and paper folding, are we moving our body in it to maintain physical body of ours? Okay. Okay, Sarthak wrote jumping, aerobics, and cycling. Jumping. Aerobics. Dancing was there. Okay. Warm-ups we do. Somebody had said warm-ups. All right. Okay, Sarthak, you want to add something? No, ma'am. I have to say my answers. Ma'am, we have also, ma'am, we can do fitness dancing. It also improves us. Right. We can also do dancing. Very true. So now, did you people observe one thing? That while you all were sharing activities with me, I have written them in separate columns. Some I have written on the left side, some I have written on the right side. What do you think would be the reason? मैंने क्यों उनको अलग किया होगा? क्या reason हो सकता है? Anyone who would like to guess? Okay. Kanishka, try. Ma'am? Hmm? Ma'am, इसमें yoga, ma'am, हम क्या-क्या करते हैं वो लिखना है. नहीं, इसमें मैंने आपसे क्वेश्चन किया है कि मैंने जो एक्टिविटीज जो आप सबने बताई उनको दो अलग अलग पार्ट्स में लिखा है, कॉलम्स में लिखा है. क्यों? क्या रीजन हो सकता है दोनों को अलग अलग लिखने का? मैं सबको एक साथ भी तो लिख सकती थी ना, पर मैंने दो अलग जगहों पर क्यों लिखा? सो दैट्स द क्वेश्चन. या ओके सिद्धि मैम, क्योंकि कुछ मैम एक कॉलम में वो एक्टिविटीज है जो हम सुबह उठकर करते हैं, और एक कॉलम में जैसे जो हम प्लेइंग में करते हैं, खेलने में करते हैं जो गेम्स. सर्टेन एक्टिविटीज आर फॉर प्लेइंग एंड गेम्स, एंड अदर वंस आर व्हिच वी गेट अप इन द मॉर्निंग एंड डू. यस सर. ओके सार्थक. Ma'am, I know, ma'am, yoga, cycling and warm-up. We should done these activities before doing exercises and playing badminton because it stretches our muscles and ready to do exercise. When we not do this in first, our like hands and legs will pain later. Definitely. And what happens when we do exercises otherwise, like jumping, running, aerobics, or playing badminton, cricket? What it does to our body, jaise aapne kaha yoga, warm up, cycling is stretching our muscles. What are the other exercises do? Ma'am, other exercises, we should done these exercises after doing this column A. My question is how they help our body. जैसे आपने कहा योगा वार्म अप्स जो है वो हमारी बॉडी को स्ट्रेंथ दे रहे हैं, आपने कहा ना स्ट्रेच कर, राइट? तो ऐसे ही बाकी एक्सरसाइजेस हमारे बॉडी को कैसे बेनिफिट कर रहे हैं? दे लूजेस आवर वेट एंड आल्सो मेंटेन आवर बॉडी बैलेंस. ओके राइट. सो समवेयर यस सार्थक यू आर करेक्ट. सो बेसिकली व्हाट वी हैव डन इज वी हैव सेग्रीगेटेड द एक्सरसाइज इनटू टू पार्ट्स. Now, one part of exercise is which helps in strengthening, G-T-H-E-N-I-N-G, strengthening. I'll put it in caps lock with a different color. Just wait so that it's easy for you to understand the categories.
we can use black here. So strength building, strength and flexibility building. तो ये एक्सरसाइजेस जो हैं, जब हम योगा करते हैं, जब हम वार्म अप्स करते हैं, साइकिलिंग करते हैं, या फिर आपने जिमनास्टिक्स देखे होंगे जिसमें बॉडी को हम स्ट्रेच कर रहे हैं, राइट? सो दीज एक्सरसाइजेस हेल्प इन स्ट्रेंथनिंग एंड ब्रिंगिंग फ्लेक्सिबिलिटी टू अवर बॉडी. ओके, बट इफ यू लुक एट द अदर सेट ऑफ एक्सरसाइजेस, जिसमें आपका एरोबिक्स है, जंपिंग है. ओके, इफ आई लुक फॉर जंपिंग, जंपिंग में भी थोड़ी स्ट्रेचिंग आ जाती है, बिकॉज यू आर पुलिंग योर मसल्स अप एंड डाउन व्हाइल यू आर यू नो जंपिंग और व्हाइल यू आर रनिंग. बट मेजरली दीज एक्सरसाइज कॉन्ट्रीब्यूट टूवर्ड्स योर स्टैमिना, आपका बॉडी का एनर्जी लेवल्स बढ़ाती है, कैपेसिटी टू डू वर्क बढ़ाती है, राइट? तो आपने देखा होगा जो लोग एक्सरसाइजेस नहीं करते वो फिजिकली बहुत क्विकली काम नहीं करते, वो थोड़े लेजी से होते हैं. बट द अदर वंस, द वंस हु आर यूज्ड टू एक्सरसाइजिंग, हाउ द बॉडी गेट्स बेनिफिटेड, दे आर वेरी एक्टिव, द कैपेसिटी इज मोर, वो हमसे ज्यादा काम कर पाते हैं, राइट? तभी एक स्पोर्ट्स पर्सन की जो कैपेसिटी होगी वो वर्क करने की, वो डेफिनेटली हमसे बहुत ज्यादा होगी, बिकॉज द बॉडी इज ट्रेन्ड टू रेज इट्स कैपेसिटी, राइट? तो ऐसी एक्सरसाइजेस को हम बोलते हैं स्टैमिना बिल्डिंग एक्सरसाइजेस. ओके, अब ये तो एक हो गया कि हम या तो स्ट्रेंथ बिल्डिंग एक्सरसाइजेस कर रहे हैं, या तो हम योगा कर रहे हैं, साइकिलिंग या वार्म अप्स कर रहे हैं, या हम जिमनास्टिक्स वगैरह कर रहे हैं, या फिर हम स्टैमिना बिल्डिंग कर रहे हैं. तो आपको क्या लगता है, क्या हमें सिर्फ एक ही एक तरीके का एक्सरसाइज करना चाहिए अपने लाइफ में, या तो सिर्फ स्ट्रेंथ बिल्डिंग या सिर्फ स्टैमिना बिल्डिंग? ठीक, क्या एक ही तरीके का करना चाहिए हमें? Ashmi says no, right? So it's no. Why? Because दोनों तरीके की exercises हमारे body को अलग अलग तरीके से benefit कर रहे हैं. तो हमें अपने routine ऐसा बनाना चाहिए जिसमें हम कुछ strength building exercises भी डालें और कुछ stamina building exercises भी डालें. All right? So that's how our plan of exercising should be. Are we all clear with this? That we cannot neglect the other form of exercise. Yes. Yeah? Okay, Sarthak, yes. Ma'am, you wrote the cycling two times in both. Yeah, because it is coming in both. When you are cycling it very fast. So yes, ma'am, it's also stretch. Yeah, so wo strengthening mein bhi aata hai, but your stamina is increasing because your heart is also working at a very faster pace in that scenario. Okay, so which is why it comes in both. Okay, right. Now, ये तो हमारी एक्सरसाइजेस की बात हो गई. क्या इसके अलावा भी हम कुछ करते हैं जिससे हम अपनी फिजिकल हेल्थ मेंटेन करें? क्योंकि योगा वगैरह सब एक्सरसाइजेस का पार्ट हो गया, इसके अलावा आप क्या कर सकते हो टू मेंटेन योर फिजिकल, लीविंग ऑल काइंड ऑफ एक्सरसाइजेस एंड गेम्स? अभी हम गेम और एक्सरसाइजेस हटाकर और तरीके की फिजिकल एक्टिविटी सोच रहे हैं. अभी हम खाने के बारे में नहीं सोच रहे, अभी हम सिर्फ एक्टिविटी के बारे में सोच रहे हैं. ठीक है, जैसे कि आपने सुना होगा या आपने बहुत बार पढ़ा होगा, मेट्रो स्टेशन पे या होर्डिंग्स पड़े होंगे, इंस्टेड ऑफ एस्केलेटर्स टेक स्टेयरकेस. क्योंकि जब आप स्टेयर्स अप एंड डाउन करते हो वो भी तो आपको फिजिकल एक्टिविटी के लिए ही है ना, दैट इज ऑल्सो हेल्पिंग इन स्ट्रेचिंग योर मसल्स एंड इक्वली इट इज हेल्पिंग इन बिल्डिंग योर स्टेमिना. अगर हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं या नीचे की तरफ आ रहे हैं स्टेयर्स पे, हम दोनों तरीके की एक्सरसाइज कर रहे हैं उसमें, राइट? तो जैसे एक ये तरीका हो गया फिजिकल एक्टिविटी का, जो एक्चुअली कोई एक्सरसाइज नहीं है, बट इट इज एन एक्टिविटी फॉर मेंटेनिंग आवर फिजिकल हेल्थ. क्या और कोई एक्टिविटी आप सोच सकते हो ऐसे जो हम कर सकते हैं या हम करते हैं अपने लाइफ में, विच इज हेल्पिंग मेंटेनिंग आवर फिजिकल हेल्थ? ओके, सार्थक. मैम, Our school provides many sports classes and many physical tests. We should join that. We should always join our sports classes without wasting our time and without sleeping till 9 a.m. Very true. So what you are saying, Sarthak, is very true. I truly agree with it.
कि हमें अपनी स्पोर्ट्स क्लासेस अवॉइड नहीं करना चाहिए, रादर एक्टिवली उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए. नाउ व्हेन वी नो इट्स हेल्पिंग आवर बॉडी, राइट. बट आई एम स्टिल टेकिंग द क्वेश्चन बैक. द क्वेश्चन इज कि हम एक्सरसाइजेस या स्पोर्ट्स एक्टिविटी के अलावा और अपने दिन के रूटीन में ऐसा क्या करते हैं डेली वर्क जो हमारी फिजिकल एक्टिविटी में हमारे को हेल्प कर रहा है अपनी फिजिकल हेल्थ के लिए. यस अश्विन. मैम वी शुड डेली वॉक ओनली 1 किलोमीटर. वॉकिंग भी तो बेटा एक्सरसाइज का पार्ट हो गया ना. एक्सक्लूडिंग एक्सरसाइज मैंने आपको कहा है. एक्सरसाइज हटा कर सोचो. फॉर एग्जाम्पल रोज स्टेयर केस लेना, राइट. उसके अलावा लेट्स से जब हमारी अगर कोई मार्केट जैसे है इट्स नियर बाय दैट वी कैन वॉक देयर. सो इंस्टेड ऑफ टेकिंग एनी व्हीकल या साइकिलिंग या रिक्शा के अलावा आप क्या कर सकते हो. चलो साइकिलिंग यू कैन स्टिल डू, इट्स अगेन अ फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज. बट आप वॉकिंग कर सकते हो टू द नियर बाय मार्केट. अब वॉकिंग टू नियर बाय मार्केट आपका पर्पज एक्सरसाइज नहीं है. वो आप तो ग्रोसरी लेने जा रहे हो या कोई सामान लेने जा रहे हो या स्टेशनरी आइटम लेने जा रहे हो. बट आप फिजिकल एक्टिविटी कैसे कर रहे हो उसमें अपनी फिजिकल हेल्थ कैसे मेंटेन कर रहे हो. बाय टेकिंग अ वॉक और बाय गोइंग विद साइकिलिंग. ओके. टेकिंग स्टेयर्स इंस्टेड ऑफ एस्केलेटर्स. यस आतक. मैम लाइक वी आर प्लेइंग समवन ओल्ड एज मैन और आवर मदर और एनीवन taking बहुत भारी सामान को लेकर कहीं जा रहा है we should help them. Our notice is not to do exercise but we should. Very good point, Sathak. So by helping somebody in lifting weight and walking a few steps, you're definitely helping the other person and at the same time you're also taking care of your physical health. Very true. Yes, Prashant. Ma'am, we should play with our friends except lying on the bed and watching TVs and phone. Right. So games like hide and seek, right? Such games, when you play with your friends, you are indulging in again some physical activity again. Very true. ये प्रॉपर स्पोर्ट्स एक्टिविटी नहीं है. अगर आप देखो ये प्रॉपर एक्सरसाइज नहीं है. बट दैट्स द फन इनकॉर्पोरेटिंग योर फिजिकल एक्टिविटी. वेरी ट्रू. So now can you see one thing people, when I say physical activity, तो physical activity में सब कुछ आता है. हम जो भी काम करते हैं अपने body के लिए और exercise उसका एक part है. So when I say physical activity, उसमें सिर्फ exercises नहीं आते. उसमें exercises के अलावा ये छोटे छोटे जो आपने activities बताए जो हम कर सकते हैं या हम करते हैं अपनी health के लिए, consciously नहीं करते, unconsciously करते हैं, उसको हम फिजिकल एक्टिविटी कहते हैं. और जो एक्सरसाइज है वो एक टाइप है फिजिकल एक्टिविटी का. ओके. आर वी क्लियर विद दिस. आई विल जस्ट शेयर विद यू नाउ अ स्लाइड टू अंडरस्टैंड. अब हम फिजिकल एक्टिविटी कितनी करें, ठीक है. अब फॉर एग्जांपल क्या ये ठीक रहेगा कि मैं रोज सिर्फ 10 मिनट्स करूं फिजिकल एक्टिविटी या मैं पूरा दिन करती रहूं या मैं कौन सी एक्टिविटी ज्यादा करूं कौन सी कम करूं. यह हमें कैसे पता चलेगा. यह हमें पता चलता है एक एक्टिविटी पिरामिड में जो आपकी बुक में भी बना हुआ है ऑन पेज नंबर 5. ओके. सो आई विल शेयर द पीपीटी विद यू. इफ यू हैव द बुक यू कैन ओपन द बुक अलोंग साइड. एल्स आई एम शेयरिंग द पीपीटी विद यू विच इज अ लिटिल सिंप्लीफाइड वर्जन ऑफ योर बुक टू मेक यू अंडरस्टैंड बेटर. ओके. तो अब एक्टिविटी पिरामिड जब आप देखते हो, ये पिरामिड ना ऐसे होता है ट्राइंगल शेप. अब इस ट्राइंगल शेप में हमें क्या समझना है, हमें ये समझना है कि जैसे जैसे हम पिरामिड के ऊपर जा रहे हैं तो जो सबसे ऊपर में हमने लिखा है ना वो काम हमें सबसे कम करना होता है और जो बेस जो सबसे नीचे है ना वो हमें सबसे ज्यादा करना होता है. तो जब हम पिरामिड ऐसे चलते हैं ऊपर देखते हैं तो आप देखोगे वो 4 पार्ट्स में डिवाइडेड है, राइट. सो फर्स्ट पार्ट नीचे से अगर मैं स्टार्ट करूं तो मैंने लिखा है एवरीडे एक्टिविटीज, ये हमें हर रोज करनी चाहिए, राइट. सिमिलरली एरोबिक एक्सरसाइजेस एंड एक्टिविटीज, ये मुझे वीक में 3 से 5 टाइम्स करना चाहिए. और अगर एरोबिक और एक्सरसाइज एक्टिविटीज ये आपकी स्टैमिना एक्सरसाइजेस है. ओके. सिमिलरली एक्टिविटीज फॉर फ्लेक्सिबिलिटी एंड स्ट्रेंथ, तो ये आपकी कौन सी, ये हमें वीक में 2 से 3 टाइम्स करनी चाहिए, राइट. एंड लास्ट इज कट डाउन ऑन,
किन एक्टिविटीज को आपको खत्म करना है. फॉर एग्जाम्पल सिटिंग ऑन फोर फॉर लॉन्ग आवर्स, टेकिंग एस्केलेटर्स और लिफ्ट, इन्हें हमें कट डाउन करना है. राइट, डू यू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ पिरामिड? पिरामिड का मतलब होता है कि जैसे जैसे हम नीचे से ऊपर जा रहे हैं वो एक्टिविटी हम कम कर रहे हैं. तो डेली एक्टिविटी जैसे कि टेकिंग स्टेयरकेस, टेकिंग योर डॉग फॉर अ वॉक एंड हेल्पिंग योर नेबर्स इन लिफ्टिंग द वेट एंड कैरिंग द होम और हेल्पिंग योर पेरेंट्स फॉर दैट मैटर एंड एनीवन हुम यू नो, दैट शुड बी द पॉइंट. ओके, स्ट्रेंजर्स से ट्राई टू बी लिटिल अवे बिकॉज दीस डेज इट्स नॉट दैट सेफ. एंड तो वो एक्टिविटी हमें रोज ट्राई करनी चाहिए हम करें. राइट, जैसे कि आपकी प्लेट, आपने खाना खाया, सो व्हाई शुड मम्मा कीप इट, यू गो एंड कीप इट इन द किचन सिंक. सो दैट इज ऑल्सो फिजिकल एक्टिविटी, यू गॉट अप एंड यू वेंट देयर. राइट, और हेल्पिंग योर मम्मा इन सर्विंग द फूड, तो किचन से आप टेबल पर फूड ला रहे हो, वो भी तो आपकी डेली एक्टिविटी में काउंट हो रहा है ना, फिजिकल एक्टिविटी में. तो ये सब आप रोज करो. उसके बाद वीक में 3 से 5 times आप अपनी स्टैमिना बिल्डिंग एक्सरसाइज करेंगे. अब स्टैमिना बिल्डिंग एक्सरसाइजेस क्या होती हैं हमारी, जैसे कि एक्सरसाइजेस आपने कहा था, एरोबिक्स कहा था, या टेबल टेनिस, या कोई भी स्पोर्ट्स आप प्ले करते हो, अब वो करो. फ्लेक्सिबिलिटी और स्ट्रेंथ हम वीक में 2 days या 3 days करते हैं. ठीक है, तो उसमें आप योगा कर सकते हो, उसमें आप साइकिलिंग कर सकते हो, साइकिलिंग दोनों में, दोनों को कवर करेगी आपके. राइट, वार्म अप्स कर सकते हो, सर्टन वार्म अप्स ऑल्सो है, जिमनास्टिक्स टाइप कोई एक्टिविटीज कर सकते हो, सो दैट्स गोइंग टू हेल्प. और कट डाउन, कट डाउन यानी कि क्या चीज हमें नहीं करनी चाहिए. तो सिटिंग फॉर लॉन्ग आवर्स ऑन द स्क्रीन, फोन पे बैठ के गेम खेलना, टीवी पे लाइक वी जस्ट सिट डाउन एंड जस्ट वॉच द टीवी एंड कीप ऑन वॉचिंग इट फॉर 1 or 2 hours, नॉट अ गुड आइडिया. या एंड ऑल्सो कटिंग डाउन ऑन कि बैठे बैठे बस हम ऑर्डर करें, मम्मा पानी दे दो, दीदी भैया पानी दे दो, no that's wrong, you should go and get it. okay, so cut down में ये सब आएगा कि जो चीजें आपको lazy सा बना देती हैं. ठीक है, similarly taking lift and escalators, lazy सा feel करते हैं ना, बस step पे खड़े हो जाओ, क्या जरूरत है चलने का, why to put effort. right, so ये चीजें हमें cut down करनी है. हम सबको activity pyramid समझ आया? so give me a thumbs up then. can I see a thumbs up if you have understood activity pyramid? Okay, Ashmi has understood. Monishka has understood, right? Okay, great. So now, great, Vrishank has understood. Okay, now keeping this understanding with us, हम इस पर अभी दोबारा से 5 minutes के बाद आएंगे. ठीक है, अभी हम इस टॉपिक को यहाँ पे 5 minutes का ब्रेक दे रहे हैं, सो दैट थिंग सिंक इन. ओके, रेवा सेज आई प्ले इन बैडमिंटन. राइट रेवा, इट इज गुड. एंड बैडमिंटन में थोड़ी बहुत स्ट्रेंथ ट्रेनिंग आती है, ज्यादा नहीं आती, बिकॉज आपकी आर्म्स की तो एक्सरसाइज हो रही है, लेग्स में सिर्फ रनिंग का ज्यादा एस्पेक्ट आता है. सो ग्रेट, ट्राई एडिंग लिटिल बिट ऑफ स्ट्रेंथ वाला एक्सरसाइज ऑल्सो, मे बी 2 days योगा ऑल्सो, ट्राई इनकॉर्पोरेटिंग फॉर 10-15 minutes इन अ डे. Okay, so right, so now after doing this, I'll just take a stop here for a while and let's do another bit now to understand. अभी हमने अपनी activity देखी, ठीक है, अब हम ये देखेंगे कि हमने आज morning से अब तक क्या खाया है, या हम ideally अपने घर में क्या क्या खाते हैं. Okay, just give me a minute, I'll just erase this. Did it select? No, it did not. Yeah, it did. ओके, ऑल ऑफ यू जस्ट रेज योर हैंड टू थिंक कि मॉर्निंग से अब तक आपने क्या खाया. इन द मीनवाइल आई जस्ट इरेज दिस, इट विल टेक अनदर 1 minute फॉर मी. ओके, सो वृशांक वांट्स टू शेयर. ओके वृशांक, नो मैम, दैट वाज ऑफ बिफोर 100. ओके, यू वांट टू शेयर व्हाट यू वांटेड टू शेयर? मैम, आई डोंट वांट टू शेयर, आई डोंट वांट टू शेयर एनीथिंग. ओके,
Fine. Okay, Siddhi. Yes, ma'am. Are you answering? Ma'am, मेरे को question नहीं सुनाई दिया. The question is what you have eaten since morning. Ma'am, I eat chocos. Okay. So, just a second. I have to draw something out here. Okay, so when we eat chocos, then in that sense, chocos we have eaten. Okay, apart from it, if you see in chocos, you have those chocos flakes, which is corn, and you have milk in it. You add milk and you add sugar to it. Okay. Similarly, all right, Monishka. Ma'am, light breakfast. What meal have you eaten? Usme kya khaya? Ma'am, bread and milk. Okay, so milk we have written, so I'll add bread. Okay. Ashmi. Ma'am. I ate a sabji puri with milk and two dry fruits. Okay. So, just a second, Ashmi. Ashmi has stated nuts. Nuts or puri, aapne bola to usme oil bhi gaya hoga fry karne ke liye. राइट वेजिटेबल बनाने में भी ऑयल चाहिए होता है हमें सो देन वी हैव हियर वेजिटेबल्स सो ऑल योर वेजिटेबल्स विल कम हियर बिकॉज शी सेड सब्जी पूरी सो आई एम राइटिंग वेजिटेबल डायरेक्टली तो आपके सारे वेजिटेबल्स इसमें आ गए ओके देन वी हैव शी सेड पूरी सो पूरी विल कम हियर ओके All right, Himang. Paratha. All right, paratha. So paratha, which paratha was it? Simple plain paratha. Okay. So paratha mein aapka thoda sa ghee bhi aa jayega. Okay. Ab let's say paratha. Okay. Theek hai, Himang. What is your style, David? All right, Sarthak. Ma'am, chapati with chapati. Okay, chapati with vegetables. Okay, chapati with vegetables. All right, so vegetable has come. Mansha. Mansha, please unmute. Yes, ma'am. Yeah. Ma'am, I have done my work. Done my work. I'm asking what you have eaten, beta. And ma'am, but my... Mansha, I'll get back to you in a while, please. Okay, Reba. Chapati and vegetables. Okay. So, chapati, vegetable, you may mute. Okay. Now, if you see, I have written these separately again. You know why? Because हम जो भी खाना खाते हैं ना वो अलग अलग groups का part है. ठीक है? अब इस group में अगर आप देखोगे क्या क्या missing है, I will just add that. ठीक है? Give me a minute. हम सब दाल खाते हैं ना? We all eat pulses. So, pulses and soya bean. Comes into this category. So we have pulses.
Then we have soya, soya bean, egg, meat. We eat that also. There are few people, not all, but kuch egg, meat, fish khate hain, right? Milk ke saath saath hum milk products mein aur kya khate hain? Hum curd khate hain, hum paneer khate hain, cottage cheese, right? Hum cheese bhi khate hain, right? So this is coming. So jo bhi hum khana kha rahe hain na, ye kuch groups mein se aate hain. Ab ye groups kaun se hain? Let's look at that. So these are certain food groups, and I'll just show you the food groups from where we eat. The food groups are these. सबसे पहले हमारे food group है जिसमें आपने रोटी चपाती बोला था. That is your whole grain या फिर cereal group. सबसे नीचे आप देख रहे हो जहाँ पास्ता बनाए, bread बनाए, rice बनाए, इसमें आपका रोटी भी आता है. स्वीट कॉर्न जो आप खाते हो, कॉर्नफ्लावर, मक्की का आटा जो आप खाते हो, कॉर्नफ्लावर वो आ जाता है इसमें. ओके, सो ये हमारा सीरियल ग्रुप होता है. इसको हम होल ग्रेन भी बोलते हैं, सीरियल भी बोलते हैं. इसमें आपका बाजरा भी आ जाता है, जैसे विंटर्स में बाजरा खाएंगे, रागी होती है, मिलेट्स एंड ऑल. सो दीज कम इनटू योर सीरियल ग्रुप. अब जब आपने बोला वेजिटेबल्स, सो सारे वेजिटेबल्स और सारे फ्रूट्स जो है हमारे, वो वेजिटेबल और फ्रूट ग्रुप में आते हैं. तो वेजिटेबल और फ्रूट ग्रुप एक ग्रुप है जिसमें वेजिटेबल्स भी आ गए और आपके फ्रूट्स भी आ गए. उसी तरह जो आपके सारे मिल्क प्रोडक्ट्स का ग्रुप है, जिसमें मिल्क आई, कर्ड आई, चीज आई, पनीर आया आपका. सो दिस इज योर डेयरी प्रोडक्ट ग्रुप. मिल्क को हम डेयरी प्रोडक्ट बोलते हैं ना, सो इट्स अ डेयरी प्रोडक्ट ग्रुप. उसी तरीके से आप दाल खाते हो, सबसे ऊपर अगर आप देखो राजमा बने हुए हैं, टोफू बना हुआ है, सोयाबीन से जो पनीर बनता है, दैट्स टोफू. ओके, उसके अलावा एग है आपका, चिकन है, फिश है. तो ये सारा जो हमारा ग्रुप होता है, ये होता है पल्सेस एंड मीट ग्रुप. तो मीट में आपका एग, फिश, चिकन सब आ जाता है. ओके, अब खाने में हम नट्स भी तो खाते हैं ना, जैसे अश्मी हद शेयर्ड, मैंने नट्स भी खाए थे. सो यू ईट आलमंड्स एंड ऑल. यू आल्सो ईट, कुकिंग के लिए ऑयल यूज करती है मम्मा घर पे, हम पराठा पे घी लगा के खाते हैं. तो ये हमारा होता है फैट एंड ऑयल ग्रुप. ठीक है, सो व्हाट आर द डिफरेंट ग्रुप्स फ्रॉम विच वी ईट फूड फ्रॉम डिफरेंट फूड ग्रुप्स. फर्स्ट इज योर सीरियल ग्रुप, जिसमें आपका चपाती, राइस, सच थिंग्स कम इन. सेकंड इज योर वेजिटेबल्स एंड फ्रूट ग्रुप, जिसमें सारे वेजिटेबल्स और फ्रूट्स आते हैं. देन इट्स योर डेयरी या डेयरी ग्रुप या मिल्क ग्रुप भी बोल सकते हो आप उसको, उसमें सारे आपके मिल्क प्रोडक्ट्स आते हैं. देन यू हैव योर पल्सेस एंड मीट ग्रुप, जिसमें आपके सारे दालें आती हैं, सोयाबीन आता है या फिर मीट आइटम्स आते हैं. ओके, एंड द लास्ट इज योर फैट ग्रुप, जिसमें आपका ऑयल आएगा, आपका नट्स आएंगे, आपका घी आता है. ऑल दीज कम इनटू फैट एंड ऑयल ग्रुप. सो फ्रॉम हियर वी ईट दीज थिंग्स. ओके, नाउ आफ्टर अंडरस्टैंडिंग अ लिटिल अबाउट आवर फूड ग्रुप, वी विल अगेन गो बैक टू आवर एक्टिविटी पिरामिड. ठीक है, अब हमने एक्टिविटी पिरामिड समझा. अब हम क्या करेंगे, हम अपने लिए एक एक्टिविटी प्लान बनाएंगे जिसमें हम कोशिश करेंगे कि हम डेली एक्टिविटीज डाल सकें, जिसमें हम स्टैमिना बिल्डिंग एक्टिविटीज डाल सकें और एरोबिक या रिक्रिएशन एक्टिविटीज डाल सकें. ठीक है, तो प्लीज टेक अ शीट विद योरसेल्फ एंड मेक दिस प्लान. और आप 1 week का बनाओगे और आप फिर इसको फॉलो करोगे, क्योंकि आप अपने लिए ये बना रहे हो. तो आप डेली एक्टिविटीज इसमें क्या क्या डालोगे, तो डेली एक्टिविटीज आप क्या क्या कर सकते हो. ओके, सिमिलरली एरोबिक या रिक्रिएशन एक्टिविटीज आप क्या करोगे. एरोबिक या रिक्रिएशन एक्टिविटीज है आपकी स्टैमिना बिल्डिंग एक्टिविटीज, राइट. लेजर या स्ट्रेंथ बिल्डिंग एक्सरसाइजेस, योगा, वार्म अप्स हैं, आप वो डालोगे. ठीक है, और कट डाउन आप किस चीज पे कट डाउन करोगे, अब वो भी लिखोगे, जैसे कि प्लेट अपना अपने आप रखना, वाटर का ग्लास, मिल्क का ग्लास अपने आप लेकर आना, या मम्मा का या किसी का हेल्प करना. ओके, वेयर मूवमेंट इज इन्वॉल्व, वो आपका डेली में आएगा. और कट डाउन में क्या आएगा, जो आप काम नहीं करोगे, जैसे कि सिटिंग फॉर लॉन्ग आवर्स ऑन टीवी, आस्किंग फॉर मिल्क और फूड और मम्मा फ्रॉम समबडी, ये आप नहीं करोगे. तो अब आप अपने पास ये डेली बेसिस का लिखो, मंडे को क्या करोगे, ट्यूसडे को क्या करोगे, वेनसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे.
आपको सिर्फ दो चीजें मेन यहाँ याद रखनी है, डेली एक्टिविटी आप हर रोज डालोगे, एरोबिक एक्टिविटी आप वीक में कोई भी 3 से 5 दिन कर सकते हो, तो आप 3 डेज भी कर सकते हो, 4 डेज भी कर सकते हो, 5 डेज भी कर सकते हो। स्ट्रेंथ एक्टिविटीज, फ्लेक्सिबिलिटी एक्टिविटीज जिसमें योगा वार्म अप्स आते हैं, वो आप वीक में 2 डेज कर सकते हो या 3 डेज, ठीक है। सो 2 to 3 डेज होता है वो, और कट डाउन तो रोज का ही होता है अगेन। ओके, सो मेक दिस चार्ट विद योरसेल्फ एंड जस्ट कंप्लीट इट एज योर होमवर्क, मेक योर ओन चार्ट एंड देन आफ्टर यू मेक इट ऑल्सो फॉलो इट। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्लास में आई विल जस्ट आस्क यू कि व्हेन यू मेड इट व्हाट डिफरेंस डिड यू फील इन योरसेल्फ। आपने जब इस प्लान को बनाया और जब फॉलो करना स्टार्ट किया तो आपको अपने में क्या चेंज ऑब्जर्व हुआ था। Okay, so since we are running short of time a bit, I request you to click the picture of this with you so that you can do the work. So, agar aap mobile pe hai, so you can take a screenshot. If you're on the laptop, you can click the picture with the phone. Okay, so just make this plan with yourself and we'll have a follow-up discussion about it to understand ki is plan ko jab aapne banaya aur follow kiya, to aapko apne mein kya changes observe hue ya feel hue. So this one is your homework and another homework will be your page 10 of the book. Have we taken the picture? Shall we stop the screen share? Okay, Ashmi has done it. Aniket, are you ready with the table? Aniket, please unmute. I'm on network. You've done it? Yes, ma'am. Please turn on your camera. Ma'am, no, there was no network issue. Please turn it on. Had it been a network issue, aapki awaaz clear nahi aati mujhe. So please turn on your camera. Okay, people, with this, I'll just stop the screen share and I'll write the homework and then we take a leave from the session. Right, Sanskar, you can take the screenshot and then you can complete it. Okay, I'll just type the homework. The homework is complete your activity plan, full stop, and do page 10 of your book. Okay. Fine. So bye-bye, people. Have a wonderful day. Enjoy your day. We'll meet again next. Okay? Bye. Bye, Aditya. Bye.